السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أن حمران مولى عثمان بن عفان أن عثمان رضي الله عنه دعا بوضوع فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا، ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه وغفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے، ہم سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے، اس کی سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آج جو ہم حدیث پڑھیں گے، یہ حدیث وضو کے تعلق سے ہے، اور اس حدیث کے راوی جو ہیں وہ ہیں حمران بن ابان بن خالد، یہ تابعین میں سے ہیں. یعنی تابعی اس کو کہتے ہیں جو صحابہ، جو جس نے صحابہ سے ملاقات کی، صحابہ سے علم حاصل کیا، اس کو کہتے ہیں تابعی، اور جس نے تابعی سے علم حاصل کیا اس کو کہتے ہیں تابعین. تو یہ جو حمران تھے یہ تابعی ہیں، اور تابعی میں سے ثقہ تابعی ہیں. ثقہ کہتے ہیں اس راوی کو جو راوی ایک دم بھروسے مند ہو، ایک دم صحیح راوی ہو، جو حدیث کی اگر سند کے اندر، چین کے اندر آ جائے تو جب کہہ دیا جائے کہ یہ فلاں راوی ثقہ ہے تو مطلب یہ کہ الحمدللہ اب اس کی چھان بین کی ضرورت نہیں، یہ قابل اعتماد راوی ہے. اور اس حدیث کے جو یہ بیان کر رہے ہیں حمران، یہ بیان کر رہے ہیں سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم جانتے ہیں کہ خلیفۃ المسلمین ہیں، مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ ہیں، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے اندر ایک واحد انسان ایسے گزرے ہیں جنہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ جنت کی بشارت دی ہے کہ عثمان فی الجنہ، اور کبھی کبھار ایک مجلس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار آپ کو جنت کی بشارت دی ہے. اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو لقب ہے وہ دو نورین، دو نور والے ہیں، کیونکہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں تھیں، ایک ہی وقت میں نہیں تھی، پہلے آپ کا نکاح ہوا تھا رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، جب وہ انتقال کر گئی تو پھر ام کلثوم سے آپ کا نکاح ہوا. یعنی یہ ایک حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت ہے کہ سوچئے کہ ایک والد، ہم اپنی آج کے حساب سے دیکھیں گے، ایک والد اگر یعنی کہیں اپنی بچی کو بیاہتا ہے اور وہ بچی انتقال کر جائے، پھر اسی داماد کو اپنی دوسری بچی دے دے، مطلب یہ کہ وہ داماد بہت زیادہ لائق ہوگا، بہت زیادہ ہی جو ہے اس یعنی بہت زیادہ ہی اچھا ہوگا، اسی لیے دوسری بیٹی بھی اس نے دی. تو آپ سب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک بیٹی کا انتقال ہوا تو دوسری بیٹی بھی آپ کے نکاح میں دے دی. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریشی ہیں، اور
जैसा कि आपको बताया गया कि मुसलमानों के तीसरे खलीफा हैं, और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नेकी हैं, यानी आपने इस्लाम कबूल किया था हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पे। आप जानते हैं कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पे बहुत बड़े बड़े सहाबा ने इस्लाम कबूल किया, उनमें से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ही हैं, और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम में सबकत करने वाले, यानी पहले पहल जो लोग इस्लाम कबूल किए थे आप उन्हें उनमें से हैं। और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये एक यानी फ़ज़ीलत भी हासिल है कि आपने दोनों हिजरतें की है, हबशा की तरफ भी हिजरत की है और मदीना की तरफ भी हिजरत की। जब हबशा की तरफ आपने हिजरत की थी तो उस वक्त आपके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ में थी, और फिर ये खबर मिली हबशा के अंदर के जो है अब मुसलमानों के हालात मक्का में दुरुस्त होंगे, सारे लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया तो ये वापस आ गए थे, वो खबर झूठी थी। फिर जो है वो तकलीफ रही, यहाँ तक के जब मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म हुआ तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मदीना की तरफ जो है हिजरत की, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार आपको जन्नत की बशारत दी, और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ज़ीलत ये भी है कि बैअते रिज़वान, जो पिछले दस में शायद मैंने आप लोगों को बताया था कि बैअते रिज़वान में जो सहाबी शरीक हो जाए वो सहाबी की फ़ज़ीलत, और जिस सहाबी के लिए ये बैअत कायम हुई उस सहाबी का दर्जा क्या होगा। बैअते रिज़वान जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कायम की थी और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए कायम की थी, जब सुलह हुदैबिया के मौके पर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कासिद बनाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा मक्का वालों के पास कि उनसे बातचीत करने जाए, तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर अफवाह मिली कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मक्का के लोगों ने क्या कर दिया है, कत्ल कर दिया है। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खून के सिलसिले में क़िसास में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से ये बैत ली कि हम हज़रत उस्मान का बदला लेकर रहेंगे, तो उस बैत में जो लोग जो सहाबा शरीक हुए वे भी फ़दीलत वाले, और जिसके लिए ये बैत ली गई उसकी फ़दीलत का क्या कहना। और इसी तरीके से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक फ़दीलत ये भी है कि जब आपने वाकया सुना होगा कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक के अंदर लेटे हुए थे और आपकी आपका जो कपड़ा है वो पिंडली से हटा हुआ था, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, आप उसी हालत में लेटे रहे, हज़रत उमर आए, आप उसी हालत में लेटे रहे, और जब उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए तो आप ने फौरन अपने कपड़े से अपनी पिंडली मुबारक को ढक लिया। तो आप से ग़ालिबन अम्मा आयशा ने पूछा कि क्या माजरा है, अब्बा जान आए आप वैसे ही लेटे रहे, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए आप वैसे ही लेटे रहे, लेकिन उस्मान आए और आप जो है आपने फौरन अपनी पिंडली मुबारक ढक ली। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के बारे में फरमाया था कि उस्मान से तो आसमान वाले भी हया करते हैं, मोहम्मद हया क्यों ना करें, उस्मान से तो आसमान वाले यानी फरिश्ते वाले भी हया करते हैं, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों हया ना करें। तो यह उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ज़ीलत है, और इस्लाम की नशर व इशाअत में या इस्लाम की तबलीग के लिए जिहाद के लिए जो माल उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खर्च किया वो किसी ने नहीं किया, कुआं मुसलमानों के लिए खरीद के वक्फ कर दिया, और वो अलग बात है कि आखिर में उसी कुएं से आपको पानी पीना जो है पानी पीने की इजाज़त न मिली। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम के लिए बहुत ज़्यादा माल खर्च किया, इसीलिए आपका एक लकब गनी भी है, हज़रत उस्मान गनी, आप क्योंकि आप मालदार थे, अल्लाह ने आपको बहुत नवाजा था, तो आप माल के एतबार से मालदार थे और दिल के एतबार से भी गनी थे, दिल के एतबार से भी गनी थे, खूब अल्लाह की राह में खर्च करते थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो शहादत है वो शहादत जो है 18 ज़िलहिज्जा यानी 18 ज़िलहिज्जा को असर के बाद जुमा के दिन आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई, और आप जानते हैं कि खारिजियों और बदवाइयों ने घर के अंदर
एक पहले तो आपके घर का मुहासिरा यानी आपके घर के आपके घर को घेरा गया, मुसलमानों के खलीफा हैं और उनके घर को घेर लिया गया कई जो है दिनों तक। फिर उसके बाद बड़े बड़े सहाबा आप रज़ी अल्लाह तआला के पास आए और आपसे इजाज़त तलब की कि आप कहें तो हम इन बलवाइयों का सफाया कर दें और इनका खात्मा कर दें। तो उस्मान रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने इजाज़त नहीं दी। और यहाँ पे हमें एक बात ये भी मिलती है सबक और नसीहत कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन अमीर की कितनी इताअत करते थे कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने उन्हें इजाज़त नहीं दी इसलिए बलवाइयों से उन्होंने मुकाबला नहीं किया। और हज़रत उस्मान से इजाज़त तलब की, हज़रत उस्मान ने मना किया तो उन्होंने, हालांकि वो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन बलवाइयों खारिजियों के जो जो यानी उनका जो इरादा था उसको समझ चुके थे, इसीलिए बार बार उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के पास गए लेकिन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला ने जो है उन्हें मना कर दिया। और यहाँ तक आपने कहा कि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से खून बहे, मेरी वजह से किसी की जान जाए। ये जो है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला की सीरत थी। और आप रज़ी अल्लाह तआला को दफन भी रात के वक्त किया गया, सनीचर की रात आपको दफन किया गया जो है बकी कब्रिस्तान के अंदर। हम बकी क्यों कह रहे हैं, जन्नतुल बकी नहीं, जन्नतुल बकी ये हम कहते हैं, असल में जन्नतुल बकी नाम नहीं बल्कि नाम क्या, बकी बकीउल गरकद ये नाम है। जन्नतुल बकी किसी भी हदीस से या किसी कहीं से भी साबित नहीं, ये हम लोगों ने मशहूर कर लिया। असल इसका नाम क्या है, बकी। तो बकी कब्रिस्तान के अंदर आपकी कब्र जो है वो मौजूद है। इस हदीस के अंदर हुमवान जो है मौला उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला ये बयान करते हैं, हुमवान कि सैयदना उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ये आदात करदा गुलाम हुमवान ये रवायत करते हैं कि अन्न उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुआ बिवुदूइन, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वुदू का पानी मंगवाया। अरबी जुबान के अंदर जब हम कहें वदू तो इससे मुराद वुदू नहीं होता बल्कि वुदू का पानी होता है। क्या होता है, जब जबर के साथ वाव के जबर के साथ कहा जाए कि वदू तो मतलब होता है वुदू का पानी। तो इसीलिए हदीस के अंदर है दआ बिवदू इन कि आपने वुदू का पानी मंगवाया। अल्लाह अकबर। अब यहाँ पे हम हदीस पढ़ते हैं उसके बाद गौर करें इस पर। فأفرغ على يديه من إنائه और वुदू का पानी मंगवाने के बाद फिर बर्तन में से कुछ पानी अपने दोनों हाथों पर डाला, बर्तन में से कुछ पानी अपने दोनों हाथों पर डाला। فغسلهما ثلاث مرات फिर अपने दोनों हाथों को तीन मर्तबा धोया, एक बर्तन से आपने अपने हाथों पर पानी डाला और अपने हाथों को तीन मर्तबा धोया। ثم ادخل يمينه في الوضوء फिर आपने अपने दाएं हाथ को वुदू के पानी में दाखिल किया, वुदू के पानी में दाखिल किया। ثم تمضمض واستنشق واستنثر फिर आपने कुल्ली की, नाक में पानी चढ़ाया और उसे झाड़ा, नाक को क्या किया, नाक को झाड़ा। फिर फरमाते हैं कि वयदैहि इलल मिरफ़क़ैन थलाथन फिर आपने अपने हाथों को सॉरी उसके बाद क्या कहते हैं कि थुम्मा ग़सला वजहहु थलाथन फिर आपने तीन मर्तबा अपने चेहरे को धोया, तीन मर्तबा अपने चेहरे को धोया। वयदैहि इलल मिरफ़क़ैन थलाथन फिर अपने हाथों को अपने बाजुओं को कोहनी तक धोया, कहाँ तक, ये कोहनी जो हमारी हड्डी है यहाँ तक जो है आपने अपने बाजुओं को भी तीन मर्तबा धोया। ثُمَّ مَسَحَ بِرَأْسِهِ फिर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने सर का मसह किया, ठीक है। ثُمَّ غَسَلَ كِلْتَا رِجْلَيْهِ ثَلَاثًا फिर आपने अपने दोनों पाओ को तीन मर्तबा धोया। अब उसके बाद कहते हैं
फिर आपने कहा رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَتَوَضَّعُ نَحْوَ وُضُوءِ هَذَا, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी वुदू की तरह, यानी जिस तरीके से मैंने वुदू किया इसी तरीके से मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुदू करते हुए देखा। फिर कहते हैं वकाल, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया من توضع نحو وضوئي هذا, जिसने जिस शख्स ने मेरे वुदू करने की तरह वुदू किया, यानी जैसे मैंने वुदू किया ऐसे वुदू किया, ثم صلى ركعتين, फिर दो रकात नमाज पढ़ी, لا يحدث فيهما نفسه, और उस दौरान उसके दिल में अल्लाह के, यानी उसके दिल में कोई ख्याल पैदा न हुआ, मुराद यह है कि अल्लाह की तरफ ध्यान देने के अलावा कोई और ख्याल पैदा न हुआ, غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो उसके पिछले सब गुनाह माफ कर दिए जाते, उसके पिछले सब गुनाह माफ कर दिए जाए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम ये देखें कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अपने ज़माने के अंदर, जबकि वो इल्म का ज़माना था, उलमा मौजूद थे, सहाबा बड़े बड़े सहाबा उस वक्त जो है उम्मत के अंदर मौजूद थे, फिर भी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला वुदू का पानी मंगवा रहे हैं और लोगों को वुदू करके बता रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे वुदू किया है। इससे ये अहमियत मालूम होती है कि वुदू का तरीका सीखना और समझना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वुदू तहारत और पाकीज़गी है और नमाज की मिफ्ताह, नमाज की चाबी है, तो इसलिए वुदू को सही तरीके से करना ही बहुत ज़रूरी है। अब हम अंदाज़ा लगाएं कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला को ज़माना कितना बेहतरीन ज़माना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस ज़माने के ताल्लुक से आप फरमा कि खैरुल क़र्नी क़र्नी थुम्मा लदीना यलूनहुम, कि सबसे बेहतरीन ज़माना मेरा ज़माना है और उसके बाद मेरे बाद वाला, यानी नंबर दो दर्जे का बेहतरीन ज़माना आप ने अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमाया। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला उस ज़माने के लोगों को वुदू करके बता रहे हैं। आज मुसलमानों की कम इल्मी और जहालत इतनी ज़्यादा है कि अगर आज उन्हें कोई वुदू करके दिखाए तो उसका मजाक उड़ाने लगेंगे कि ये अब हमको वुदू सिखा रहा है, ये अब आया बड़ा हमको वुदू सिखा रहा है, कि हमको वुदू करना नहीं आता। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अपने ज़माने के लोगों को, उस वक्त सहाबा भी मौजूद थे, हो सकता है आपकी मजलिस में सहाबा भी हो, लेकिन आप रज़ी अल्लाह तआला वुदू का पानी मंगवाते हैं, पानी मंगवाने के बाद बर्तन से पानी निकालते हैं और फिर वुदू करके अपने ज़माने के लोगों को बताते हैं। अब इस हदीस के अंदर तीन तीन मरतबा आवाज होने का, यानी तीन तीन मरतबा हाथ कुल्ली नाक चेहरा सब तीन तीन मरतबा का जिक्र है। तो जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि एक मरतबा वुदू का आधा धोना वाजिब है, कितना? एक मरतबा, यानी एक एक मरतबा तो धोना ही आपको। अब अगर एक मरतबा धोने से, एक मरतबा धोने से अगर काम हो गया, यानी एक मरतबा आपने हाथ धोया और आपका हाथ साफ हो गया, तो अब आपको दूसरी मरतबा आपके लिए धोना वाजिब नहीं है, एक मरतबा काफ़ी है, क्योंकि वाजिब कितनी मरतबा है? एक मरतबा आपने हाथ धो लिया अच्छे से रगड़ करके, और हाथ जब हमें धोना है तो उंगलियों के अंदर क्या करना है? उंगलियों के अंदर खिलाल भी करना है, ताकि उंगलियों के अंदर की जगह बाकी न रहे। बहुत लोग अंगूठी वगैरह पहने रहते हैं या बहने, तो उनके लिए है कि वो अंगूठी को क्या कर लें, अंगूठी को हिला लें, उसको ऊपर नीचे कर लें, ताकि अच्छी तरीके से वो जो है वुदू हाथ जो के ऊपर पानी पहुंच जाए, कहीं भी खुश जगह न रहे। उसके बाद अगर कोई आदमी दो मरतबा धोना चाहता है तो ये भी जायज है, तीन मरतबा भी जायज है, लेकिन तीन मरतबा से ज्यादा अगर कोई आदमी
वुदू के आधा को धोएगा वुदू तो हो जाएगा, लेकिन लेकिन वुदू का जो यानी जो पानी को इस्तेमाल करेगा तीन मर्तबा से ज्यादा तो वो इसराफ होगा, पानी का फजूल खर्ची होगी, उसको हिसाब देना पड़ेगा उस पानी का। उस पानी का क्या करना पड़ेगा, उस पानी का हिसाब देना होगा। अब अगर एक मर्तबा हमने वुदू के आधा को धो लिया और साथ पानी पहुंच गया तो दूसरी मर्तबा धोना जरूरी नहीं है, लेकिन तीन मर्तबा तीन दफा तक हम धो सकते हैं, धोना चाहें तो। तीन से ज्यादा अगर हम धोएंगे तो गुनहगार होंगे, क्योंकि पानी का इसराफ ज्यादा, पानी ज्यादा खर्च होगा। और आपने यहाँ पे इस हदीस के अंदर बिस्मिल्लाह का जिक्र नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं कि बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना, क्योंकि एक हदीस दूसरी हदीस की शरह करती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी अहादीस के अंदर इस बात की वजाहत की, आगे हो सकता हदीस आए कि वुदू से पहले क्या कहना है, बिस्मिल्लाह कहना है, बिस्मिल्लाह कहना है। अगर कोई आदमी जानबूझकर बिस्मिल्लाह नहीं कहेगा तो गुनहगार होगा, वुदू भी नहीं होगा, लेकिन कोई आदमी भूल गया तो कोई मसला नहीं, वुदू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना औ अख्ताना, ए हमारे रब तू हमारी पकड़ न फरमा अगर हम भूल जाए और गलती कर बैठे। तो भूल पर पकड़ नहीं है, अगर कोई आदमी भूल जाए तो अल्लाह ताला ने माफ कर दिया है, लेकिन जानबूझ के न पढ़ना ये क्या है, ये जायज है जो है नहीं है, बल्कि पढ़ना चाहिए। तो उसके बाद आप पहले हाथों को धुलना जैसा कि हमें मालूम है, ठीक है। उसके बाद जो है कुल्ली करनी है, नाक में पानी चढ़ाना है, नाक को अच्छी तरीके से साफ करना है, इसी तरीके से गरारे करने हैं, लेकिन रोदे की हालत में, जब रोदे की हालत में हम हों तो फिर नाक में पानी चढ़ाना और गरारे करने से हमें एहतियात करना कि कहीं हलक से पानी नीचे न उतर जाए। और इसके बाद आप सल्लम ने यानी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तीन मरतबा चेहरे को धोया। तो मैंने पिछले दर्स में शायद आपको बताया था कि चेहरा जो हमारा है ये यहाँ से शुरू होता है और ये नीचे जहाँ तक हमारा ये दाढ़ी है यहाँ तक जो है हमें क्या करना है, धोना अच्छी तरीके से रगड़ करके। वुदू के अंदर एक अरबी में दल कहते हैं, दल यानी रगड़ के दौड़ना मसल के, ताकि पानी अच्छी तरीके से चमड़ी में व्यवस्थित हो जाए और चमड़ी कहीं पे खुश ना रह जाए। तो ये दल बहुत ज़रूरी है। अभी अल्लाह ताला ने हमें पानी की नेमत दे दी है तो हम नाकदरी करते हैं, बस नल खोल देते हैं। पहले ज़माने के लोग जितने पानी के अंदर गुसल करते थे, हमारा उतने पानी में वुदू भी नहीं होता, तो ये इसराफ है। जहाँ पानी नहीं मिलता उनसे हम पूछें कि ये कितनी अजीम नेमत है, जिनके पास पीने के लिए भी नहीं है उनको हम उनसे हम और अगर ये इस नेमत का अंदाज़ा लगाएं तो हमें जो है उनसे पूछें तो हमें इस नेमत का अंदाज़ा होगा। इसलिए हमें एहतियात ये करना है कि सबसे बेहतरीन तरीका तो ये है कि एक मग में बर्तन में हम जो है पानी ले लें और वुदू करें, उससे वुदू भी बेहतर होगा, पानी भी कम खर्च होगा। नहीं तो फिर हम नल खोलें, पानी लें, फिर नल बंद कर दें और इस तरीके से ताकि पानी क्या हो, पानी कम खर्च हो। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका था उस्मान ने बताया कि आप ने अपने बाजुओं को धोला कहाँ तक, कोहनी तक। तो ये भी ऊपर नीचे अच्छे से रगड़ के हमको धोना है ताकि कहीं भी जगह खुश न रहे। कोहनी तक धोना ज़रूरी है। अब उससे ऊपर कोई धो लेता है तो कोई मसला, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कम से कम यहाँ तक धोना ही। उसके बाद सर का मसा करना, तो सर का मसा जो है इसके अंदर कान का मसा भी दाखिल है, ठीक है। तो जब सर का मसा करेंगे तो हम पानी लेंगे, पानी छिड़क करके अपने हाथों को इस तरह की जमा कर लें, पेशानी से शुरू करें और अच्छे से जहाँ बाल ख़त्म होते हैं वहाँ ले जाएं, वहाँ से फिर वापस लाएं और यहाँ लाएं। और फिर जब कान का मसा करना है तो अलग से पानी नहीं लेना है, यही पानी जो हमने सर के मसा के लिया है ये जो हमारी शहादत की उंगली है सर बाबा, इसको हम कान के सुराख के अंदर दाखिल करें और जो है इस तरीके से जो है कान के अंदर इसका मसा करें और ऊपर जो है चाहे तो अंगूठे से हमें ऐसे ऊपर से मसा कर लें। तो ये कान का मसा हो गया, ये कान का मसा हो गया। और फिर आपने पैरों को धो के बताया, दोनों पैरों को पहले
कौन से पैर को धोना है, दाहिने को फिर बाएं को, और कहाँ तक धोना है, टखने तक। और एड़ी का खास ख्याल रखना है। पिछले हदीस के अंदर हमने पढ़ा कि जब हम वुदू करें तो खास करके जो पैर का हमारा ये नीचे का तलवा है ये खुश्क रह जाता है, क्योंकि नीचे जगह है, हम ध्यान नहीं करते हैं। ये दिख रहा है ना आप लोग को, ये वाली जगह जाइए, इसमें पानी उमूमन जो है क्या हो जाता है, हम ध्यान नहीं देते, जल्दी जल्दी में ये जगह खुश्क रह जाती है। इसी तरीके से ये हमारी एड़ियाँ, तो इनको अच्छी तरीके से धोना है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिछले दस में हम हदीस पढ़े कि आप सल्लम ने खास तौर पे इसकी तरफ जो है हमारी तवज्जो दिलाई। अब उसके बाद उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने साथियों से क्या कहा कि मैंने इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुदू करते हुए देखा। यानी ये तरीका किसका है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और बाद लोग वुदू के दौरान दुआएं पढ़ते हैं, वुदू के अंदर, वुदू के दौरान बीच में कोई दुआ भी अल्लाह के नबी से साबित नहीं है। इसी तरीके से बाद लोग क्या करते हैं, गर्दन का मसा करते हैं, गर्दन का मसा भी अल्लाह के नबी सल्लम से साबित नहीं है। और उसके बाद आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिसने ऐसा वुदू किया जैसे मैंने वुदू किया, और फिर उसके बाद उसने दो रकात नमाज पढ़ी, हाँ, और उस दौरान इन दो रकात नमाज पढ़ने के दौरान उसके दिल में कोई ख्याल पैदा न हुआ, यानी अल्लाह सुब्हान व तआला की तरफ ध्यान लगाने के अलावा कोई ख्याल पैदा न हुआ, तो अल्लाह ताला उसके पहले के सारे गुनाह जो है, यानी गुज़िश्ता सारे गुनाह अल्लाह ताला क्या कर देता है, अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। ऊपर से नल से पानी गिर रहा है, हाँ, जाहिर नहीं होना बोल के नीचे बर्तन रखते हैं, हाँ, और हम एहतियात कर रहे हैं कि झूठा पानी उसके अंदर जाने नहीं, हाँ, वो पानी इस्तेमाल कर, हाँ, वो पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आपको ये ख्याल रखना है कि जब वुदू के आधा आप धोएंगे तो पानी जो है उसके उसके अंदर न जाए। जैसे आपने पानी ले लिया और बाहर धोया, बाद अहले इल्म ने ये कहा, बाद अहले इल्म ने ये भी कहा है कि वो पानी नापाक नहीं होता, लेकिन एहतियात यही है कि हम जो है उस जो बर्तन जिसके अंदर पानी गिर रहा है उसमें वुदू के आधा का पानी न गिरने लगे, वो ज़्यादा एहतियात उसी में बेहतर है। कितने बजे नमाज है, 8:20 के, ठीक है। तो इंशाल्लाह हम इसी हदीस पर जो है दर्स को ख़त्म करेंगे। और जो शारे हैं इन्होंने वुदू के ताल्लुक से जो मैंने आपको हदीसें बताई, दो तीन हदीसें हैं, आपको सिर्फ तर्जुमा पढ़ के सुना देते हैं कि लकीक बिन सबरा, सही तरह लकीक बिन सबरा बयान करते हैं, मैंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे वुदू के बारे में बताइए, तो आप सल्लम ने फरमाया कि मुकम्मल वुदू कर, उंगलियों के दरमियान खिलाल कर, और नाक में पानी चढ़ाने में मुबालगा कर, इल्ला ये कि रोदी की हालत में हो। और दूसरी हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला सलात लिमन ला वुदू अलहु वला वुदू लिमन लम यذكر اسم الله عليه, कि जिसका वुदू ना उसकी नमाज नहीं होती, और जो वुदू करते वक्त बिस्मिल्लाह ना पढ़े तो उसका वुदू नहीं, यानी जानबूझ के ना पढ़े, तो भूल गया तो कोई मसला और कोई हर्ज नहीं। और वुदू के तमाम आदा को तीन तीन मरतबा धोना इत्तेफाकी तौर पर मसनून सुन्नत है, वाजिब सिर्फ एक मरतबा है। और सही बुखारी की एक रवायत है हदीस नंबर 156, उसके अंदर ये बात भी साबित है कि आप सल्लम ने सिर्फ एक एक मरतबा धोया है, यानी एक में एक मरतबा भी धोना साबित है, और तीन तीन मरतबा भी धोना साबित है। तीन मरतबा से ज़्यादा धोना ये शरीयत के खिलाफ है, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक बदवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वुदू के ताल्लुक सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे वुदू के पार्ट्स आधा को तीन तीन मरतबा धोकर दिखाए, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वुदू यही है, فمن زاد على هذا فقد اساء وتعدى وظلم, और जिसने इस पर ज्यादती की, यानी तीन मरतबा धोने पर ज्यादती की, उसने बुरा किया, उसने ज्यादती की, उसने जुल्म किया। अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, तो इसका हमें ख्याल करना, हम अल्लाह सुभान व तआला से और अल्लाह सुभान व तआला से तौफीक तलब करते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला इन तमाम बातों का हमें ख्याल रखने की तौफीक नसीब फरमाए। व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन।